दोस्तों अगर आप सैमसंग का गैलेक्सी M30s खरीदना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को दोस्तों एंड तक देखिए ताकि आपको अच्छे से आइडिया लग पाए कि आपको ये फ़ोन खरीदना चाहिए कि नहीं। दोस्तों ये मैंने अमेजोन से परचेज किया है। यह मैंने ग्रेट इंडियन सेल के टाइम पर ख़रीदा था और ये मुझे 10% के डिस्काउंट में 12,600 का मिला। इसकी रेट 14,000 रुपये थी उस टाइम पर। अभी भी दोस्तों इसकी रेट लमसम यही है, थोड़ा आपको और डिस्काउंट मिल सकता है, हो सकता है, लेकिन इसकी मैं गारंटी नहीं ले सकता। आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर चेक कर सकते हैं। दोस्तों ये 4GB 64GB वाला वेरिएंट है। इसमें Exynos 9611 सैमसंग का प्रोसेसर लगा हुआ है और ये ब्लू कलर वाला वेरिएंट है। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि ये मुझे 12,600 रुपये का मिला है अमेजोन से, 14,000 रुपये में 10% का डिस्काउंट मिलाकर। तो दोस्तों 12,600 के हिसाब से ये फ़ोन काफ़ी अच्छी डील है अगर आपको सैमसंग ही चाहिए। दोस्तों जैसा कि मैंने आपसे बोला, अगर आपको सैमसंग ही चाहिए तो आपके लिए 12,600 में काफ़ी अच्छी डील है। लेकिन अगर आप अदर ऑप्शन पर जा सकते हैं रियलमी या Xiaomi में, तो आप रेडमी नोट 8 प्रो खरीद सकते हैं या फिर रियलमी X2 खरीद सकते हैं। वो भी अभी लॉन्च हो चुका है। और आपका बजट थोड़ा सा अगर यहाँ तक नहीं पहुँच पा रहा है तो आप रियलमी 5 प्रो भी खरीद सकते हैं। वो भी इस फोन को टक्कर देने वाला फ़ोन है। लेकिन दोस्तों मेरे हिसाब से आप थोड़ा अपना बजट बढ़ाएं और रेडमी नोट 8 प्रो और रियलमी X2 दोनों में से किसी एक ऑप्शन पर जाएं। दोस्तों मैंने रेडमी नोट 8 प्रो की वीडियो बना दी है, आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर जाकर उसे देख सकते हैं। और मैंने उसमें भी आपको अपना ऑनेस्ट ओपिनियन दिया है उस प्राइस के हिसाब से वो फ़ोन कैसा है, तो आप उसे जाकर जरूर देखें। दोस्तों रियलमी X2 का भी हम जल्दी से जल्दी वीडियो लाने की कोशिश करेंगे। तो फटाफट से फ़ोन की अनबॉक्सिंग कर लेते हैं और देख लेते हैं हमें फ़ोन किस टाइप का मिलता है। तो सबसे पहले हमें ये सिम इजेक्टर देखने को मिल जाता है और इसमें हमें कवर देखने को नहीं मिलता है। दोस्तों ये मैनुअल्स देखने को मिलते हैं, इन्हें रख देते हैं साइड में। और ये स्मार्टफोन देखने को मिल जाता है और इसके साथ हमें 15 वोल्ट का चार्जर मिलता है। दोस्तों देख सकते हैं आप, 9 वोल्ट 1.67 एम्पियर और 5 वोल्ट 2.0 एम्पियर। तो देख लीजिए दोस्तों आप, यह करंट को स्विच करता है। और ये हमें टाइप सी डाटा केबल देखने को मिलती है। क्वालिटी वही सैमसंग वाली है दोस्तों, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और फाइनली हम फ़ोन की तरफ अगर बढ़ते हैं तो फ़ोन हमें इस टाइप से देखने को मिल जाता है। देख लीजिए आप दोस्तों, इस फ़ोन को मैंने काफ़ी टाइम से यूज़ किया है। दोस्तों ये मुझे अक्टूबर में रिसीव हो चुका था, लेकिन मैंने वीडियो अभी बनाया। उसका रीज़न ये था कि मैं आपको ऑनेस्ट ओपिनियन और अपना फीडबैक दे सकूँ इस फ़ोन के बारे में। तो दोस्तों मैं इस वीडियो में अनबॉक्सिंग के साथ आपको अपना फाइनल ओपिनियन भी देने वाला हूँ इस फ़ोन के बारे में। ये देखिए फ़ोन इस टाइप से दिखता है। पीछे की तरफ ट्रिपल कैमरा और फिंगरप्रिंट, ये देखिए आप। नीचे की तरफ चार्जिंग पोर्ट, ईयरफोन जैक और स्पीकर और प्राइमरी माइक्रोफोन देखने को मिल जाता है। राइट साइड में हमें बटन देखने को मिल जाते हैं, तीनों बटन राइट साइड पर ही हैं दोस्तों। और लेफ्ट साइड पर हमें माइक्रो एसडी और सिम कार्ड ट्रे देखने को मिल जाती है। तो दोस्तों मैं फ़ोन को बूट कर लेता हूं और दोस्तों आप फ़ोन का फुल लुक देख सकते हैं। दोस्तों अगर मैं इसकी कैमरा क्वालिटी की बात करूं तो इसकी कैमरा क्वालिटी रेडमी नोट 8 प्रो से कम है, अच्छी नहीं है इसकी कैमरा क्वालिटी रेडमी नोट 8 प्रो से। तो आपको कैमरा के हिसाब से भी रेडमी नोट 8 प्रो पर ही जाना पड़ेगा और परफॉर्मेंस के हिसाब से भी दोस्तों रेडमी नोट 8 प्रो ही विनर है। और डिस्प्ले की बात करूँ तो डिस्प्ले इसकी मुझे काफ़ी अच्छी लगी रेडमी नोट 8 प्रो की अपेक्षा। और इसकी जो मेन हाईलाइट है दोस्तों वो है इसकी 6000 mAh की बैटरी। दोस्तों काफ़ी लंबी बैटरी है, लेकिन उसको चार्ज होने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है क्योंकि इसके साथ हमें 15 वोल्ट का चार्जर मिलता है। वो इसे चार्ज करने में लमसम 2.5 घंटे से ऊपर लेता है। दोस्तों फाइनली ओवरऑल अगर एक पैकेज की बात करूँ तो रेडमी नोट 8 प्रो काफ़ी सही डील है आपके लिए। और दोस्तों आप रियलमी 5 प्रो भी खरीद सकते हैं, वो भी काफ़ी सही डील है। वो भी आपको 11 से 12,000 के आसपास मिल जाएगा। उसकी रेडमी नॉर्मली 13-14,000 चलती रहती है, लेकिन वो आपको सेल में 11 से 12,000 रुपये में मिल जाएगा। तो दोस्तों मेरा फाइनल ओपिनियन आपको यही होगा कि अगर आप सैमसंग लवर हैं, एक सैमसंग का ही डिवाइस पसंद करने वाले यूज़र हैं, तो आपको ये फ़ोन खरीद लेना चाहिए। लेकिन आपको अदर ब्रांड से कोई दिक्कत नहीं है तो आपको रेडमी नोट 8 प्रो थोड़ा बजट बढ़ाकर खरीद लेना चाहिए। ये मेरा आपको अपना फाइनल ओपिनियन है। तो दोस्तों आपका कोई सवाल और सुझाव हो तो कमेंट जरूर करें। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।